हाँ आई नो, मैं बोलती चली गई। पर पता क्या है, खौफ से ना मेरा नाता बहुत सालों से है, बहुत सालों से, लाइक बचपन से अभी तक। और ये खौफ भरी बातें ना सुनाई देती थी मुझे, पागल पागल पगली, अरे कैसी पागल है जिंदगी भर। तो मैंने एक दिन बैठ के सोचा सुबह सुबह, बड़ा अच्छा है घर जो सामने समुद्र दिखता है, खासकर बॉम्बे में, इसीलिए बॉम्बे आती रहती हूँ, कि अगर मैं पागलपन के लेंस से अपनी ज़िंदगी को आंकूं, राइट, लाइक 60 ऑलमोस्ट, सो इफ़ आई जस्ट टेक पागलपन एंड आई स्प्रेड दैट लेंस अक्रॉस माई लाइफ, तो क्या दिखेगा। तो फिर अरे देखो पगली को क्या कर रही है, स्नेह से भरी आवाजें मुझे शह देती और मैं दौड़ती हुई गुलाटियां मारती। दो की थी, ए पगली कैसी बातें कर रही है, माँ का स्नेह भरा स्वर हल्के से मेरे सर पे वो थपथपाती और मैं कस मसा कर सक पका कर दांत निपोड़ती चुप्पी साथ लेती। उसने जो कहा सही तो था, अगर किसी को पता चलेगा तो पगली मैं ही कहलाऊंगी। समझ बढ़ गई थी, अब मैं 6 की थी। पागल हो गई हो क्या, भारी भरकम आवाज के तले सपनों के टूटने का पता ही ना चला। बस इतना समझ में आ गया कि समझदार जिम्मेदारी निभाते हैं, चुप्पी साध लेते हैं। 16 की थी, अरे दिमाग खराब हो गया है क्या, घर में नोकझोंक तो सभी की होती रहती है, बर्तन खनकते हैं, अपनों का कोई बुरा मानता है क्या बेटा, चल बड़ों की बातों में बच्चों की बातों में अपना सुख ढूंढ ले। बड़ों का सरमाया समझ गई, 26 की उम्र में अब मैं बच्ची थोड़ी थी। दिमाग खराब हो गया है इसका, कैसी बेसिर पैर की बातें कर रही है, पागलों की तरह कहां जाएगी, चल अंदर। सरे बाजार अपनों की इज्जत नीलाम कर रही है, सुन तो लिया पर रुकी नहीं पगली, चलती चली गई दहलीज के उस पार। बारिश का पानी था या बुराई आंखों की बौछार, नमी जो छटी तो दुनिया दिखी असीम सुंदर अपनी सी लगी। हंसी धीमे से उठी, पागलों की तरह वो नाचने लगी, बेसिर पैर आव ना ताव ना धूप की फिकर ना तूफान का डर, नंगे पांव छपाके लगाती कीचड़ में कूदती बूंदों को झंझोड़ती, पागलपन से रोकने वाली हर आवाज को खंगालती, अपने में रम गई। बड़ी देर लगी, उम्र बीत गई, पर ये पगली अब ना रुकेगी, उसको उसका मैं जो मिल गया। बचती रही छिपती छिपाती पागलपन से, पर अब गाली नहीं सौगात है, कोई जो अब कहे चल हट पगली।